अस्सलामुअलैकुम। यह है विंसी का बायोटिन एंड कैरोटीन हेयर मास्क। रिकंस्ट्रक्ट करता है, रीबिल्ड करता है और रेस्क्यू करता है हेयर फॉल से। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि ये सल्फेट फ्री है और पैराबेन फ्री है। आप इसे रूट टू टिप्स अपने हेयर्स पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स आते हैं। मैं इसे पिछले 6 मंथ से यूज़ कर रही हूँ। इसके रिजल्ट्स बहुत अमेजिंग हैं। बालों को टूटने से रोकता है, बालों को मैनेजेबल बनाता है और सुपर सॉफ्ट बनाने के बाद इसमें शाइन लेकर आता है। इसके प्राइस की बात करें तो ये 1700 रुपीज़ में अवेलेबल है। वीडियो अच्छी लगी तो फॉलो फॉर